तो रमजानल मुबारक का महीना आगे आने वाला है इस महीने में बहुत ही ज्यादा दुआओं का किया जाए, दुआओं का एहतमाम किया जाए और मैंने जुम्मे में भी अर्ज किया था और अभी भी अर्ज करता हूँ, खास तौर पर जो हमारी मस्तूरात है उनसे भी बाकी हजरा से भी कि देखो इस महीने में खास तौर पर इस बात का एहतमाम करो कि मुश्तबे लुकमा मुश्तबे लुकमा पेट में ना जाने दो जा। और अगली भी बात कहता हूं देखो मैं बाजार की चीजों से मना नहीं करता मना नहीं करता लेकिन इतना जरूर कहता हूं हमारे एक बुजुर्ग थे तो वो हल चलाया करते थे उनका नाम था मौलाना फजल अली कुरैशी रहमतुल्लाह अलैह ये बहुत बड़े बुज़ुर्ग थे और ये अपने खेत में अपनी ज़मीन में फ़सल काश्त किया करते थे तो ज़मीन को जब ठीक करते तो बावसु होकर और तिलावत के साथ जब दाना उसमें डालते तो बावजू होकर जब काटते तो बावजू होकर तिलावत के साथ और जब आटा उसका तैयार करते तो बावजू होकर जब आटा गुंदवाते तो बावजू होकर फिर फरमाते कि काश काश खाने वाला भी बावजू होकर के खाए खाने वाला भी बावजू होकर के खाए और फरमाया करते थे उलमा ने लिखा कि अगर कोई आदमी चालीस दिन तक मेरे पास रहे और मेरे घर का खाए और मेरे पास रहे चालीस दिन के बाद उसकी दिल की आंखें ना खुल जाए तो मुझे पकड़ लें अल्लाह उसके दिल की आंखें खोल दें मैं यह अर्थ करना चाहता हूं के मुबारक में कोशिश करें कि बेनमाजी के हाथ की चीजें ना खाएं अपने घर की चीजें खाएं बाजार की चीजें कम से कम इस्तेमाल करें वो चीज़ें जिनके बगैर गुजारा नहीं वो तो ठीक है लेकिन अगर घर में हमारी मस्तूरात तजर्बा करके देख लें आप तजर्बा करके देखें वो खाना जो आपके घर की मस्तूरात ने तैयार किया होगा नमाज पढ़ के नफल पढ़ के तहजद पढ़ के असर की नमाज पढ़ के वजू के साथ तैयार किया होगा चंद दिन के खाने से आपकी कैफियत बदल जाएगी और वो खाना जो किसी जिसके ये ही नहीं पता कि कर, तैयार करने वाला मुसलमान है या गैर मुस्लिम है पाक है ना पाक है क्या है याद रखो मेरे अजीजों इसका बड़ा असर होता है बहुत असर होता है खाना तैयार करने में जो हमारी मस्तूरात हैं जब वो बावजू होकर नफर पढ़कर जिक्र के साथ खाना तैयार करती हैं अफ़तारी तैयार करती हैं सहरी तैयार करती हैं एक बात बज़ दफ़ा हम देखते हैं कि रमज़ान में बहुत कैफियात आती हैं तो आदमी समझते हैं कि शायद मेरी इबादत का दखल है नहीं ये पीछे से आ रहा है मामला और वो पीछे से हमारी मस्तूरात का तकवा उनकी लाहीत उनका ज़िक्र उनका बावजू होना उनका अल्लाह की तरफ मुतवज होना उनके असरात और उनके हाथों की बरकत अल्लाह ताला खाने में शामिल फरमाते हैं और वो खाना जब हम खाते हैं तो हमारे दिल का नूर बढ़ जाता है हमारे दिल के अनुरात बढ़ जाते हैं हमारी दुआओं में इजाफा होने लगता है हमारी दुआओं में रिक्कत आने लगती है हमारी दुआओं में यकसुई आने लगती है इबादत में हमारा दिल लगने लगता है तो ये सिर्फ अपनी मेहनत शामिल नहीं इसमें पीछे हमारी मस्तूरात की मेहनत शामिल है और एक शख्स वो है जो इस बात का लिहाज ही नहीं करता कि नमाजी का है या बेनमाज़ी का है पाक कहे या नापाक कहे आप लिख लें उसकी इबादात में उसकी दुआओं में वो कैफियत हो सकती ही नहीं देखो अच्छा पेट्रोल हो तो एवरेज बढ़ जाती है पेट्रोल अच्छा हो गाड़ी की एवरेज बढ़ जाती है और अगर पेट्रोल हल्का हो तो गाड़ी की एवरेज कम हो जाती है गिजा पाकिजा हो तैयब हो तैयार करने वाले अच्छे हों उनकी बरकास से हमारी रूहानियत में इजाफा फरमा देते हैं देखो एक बात याद रखो एक आदमी बाजार में नमाज पढ़ रहा है एक आदमी मस्जिद में पढ़ रहा है जगह के बदलने से कैफियत बदल जाती है एक आदमी यहां नमाज पढ़ रहा है एक आदमी बैतुल्लाह में नमाज पढ़ रहा है जगह के बदलने से कैफियत बदल जाती है जब जगह के बदलने से कैफियत बदलती है तो बिल्कुल इसी तरह से गजा के बदलने से भी कैफियत बदलती है गजा के देने वाले से भी कैफियत बदलती है तो हम अपनी मस्तूरात को अल्लाह की अपने लिए बहुत बड़ी नेमत समझें कि उनकी बरक़त से हमारी रूहानियत में इजाफा होता है हमारे तकवे में इजाफा होता है उसी को अपने लिए गनीमत समझें और इसी पर इतफा करें और दुआओं का मस्तूरात से भी दरख्वास्त वो इस बात का अहतमाम करें कि रमजान रमज़ानमबारक में अवतार के वक़्त में पांच दस मिनट दुआ के लिए जरूर रखें दुआ के लिए जरूर रखें और उस मौके पर दुआ की जाए और अगर घर के सारे ही अफराद जमा होकर दुआ करें फिर तो क्या ही बात है फर्दन फर्दन करें तो भी ठीक है तो बहरहाल अगला महीना दुआओं का महीना है और दुआ अल्लाह ताला की तरफ से हदीस में आता है जिसके लिए दुआ का दरवाजा खोल दिया उसके लिए रहमत का दरवाजा खोल दिया तो दुआ बहुत बड़ा हथियार है इससे गाफिल नहीं होना चाहिए अल्लाह ताला समझने की अमल करने की तोहफे का ताफर